मिट्टू टू सुना, इसे पहचानते हो ना? मिट्टू तो फिर पहले क्यों नहीं बताया? गधा कहीं का। मिट्टू थैंक यू सूर्या। बैठो बैठो। मिट्टू टू सूर्या, मैं बताता हूँ। मिट्टू जिसने तुम्हें मारा और इसे मारा और बोलो मुझे मारा। बोलो मिट्टू इधर आओ। सर उसने आप पर हाथ उठाया। ये सच है। मिट्टू को बुला। सूर्या, सर अंधेरे में मैं उसका कट्टो मिट्टू को बुला बेटा। हाँ लेकिन क्या क्लियर तुमने कुछ ऐसा देखा जिससे उसे पहचान पाए? हाँ मैंने तो अपनी पूरी कोशिश की थी सर। देखिए आया है, इससे बात मत करियो कट्टो। कट्टो इससे बात नहीं करनी बेटा, ये गंदा बच्चा है, ये मेरे को मारता है। सीटी मार। सूर्या, तुझे एक बात पता है? आमतौर पर मैं बेवजह लोगों को मारता हूँ, सीटी मार। लेकिन पहली बार मुझे किसी ने बेवजह